किसान की भैंस को बहुत ज्यादा गर्मी लगती है, जिससे किसान भैंस के चारों तरफ पंखे लगा देता है। लेकिन गर्मी फिर भी कम नहीं होती है, तो किसान अब ट्रैक्टर भरकर बर्फ ले आता है और भैंस को बर्फ से ढक देता है। लेकिन बर्फ गर्मी से पिघल जाती है। अब किसान एक फ्रेज लेकर आता है और भैंस को फ्रेज में बैठा देता है। अब भैंस की गर्मी शांत हो जाती है, लेकिन किसान रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया